A with AP sound. App. A P. App. AP. App. C A P. Cap. C A P. Cap. S A P. Sap. S A P. Sap. L A P. Lap. L A P. Lap. M A P. Map. M A P. Map. N A P. Nap. N A P. Nap. T A P. Tap. T A P. Tap. G A P. Gap. G A P. Gap. And last is A double P. App. A double P. App. इन वर्ड्स को आपने अच्छे से बोलने की और लिखने की प्रैक्टिस करनी है। जब तक आप इनको बार बार बोलोगे नहीं तो ये साउंड आपको समझ में नहीं आएगी। तो मेरे साथ एक बार दोबारा रिपीट करेंगे। ए पी ऐप, सी ए पी कैप, एस ए पी सैप, एल ए पी लैप, एम ए पी मैप, एन ए पी नैप, टी ए पी टैप, G A P gap, and last is A double P app.